कोबरा, अब तो सपने में भी लड़की नहीं आती, मैं यूं ही पोपट लाल बन के रह जाऊंगा। बस इतनी सी बात विजार्ड, मेरे नजर में तुम्हारे लिए बहुत खूबसूरत लड़की है। अरे वाह कोबरा, मुझे मिलाओ ना। एडम, हमारा विजार्ड बहुत परेशान है, उसके पास एक भी लड़की नहीं है अपना सुख दुख बांटने के लिए। उसे 2 पल की खुशी देने के लिए तुम लड़की बन जाओ ना। दोस्त के लिए? चलो ठीक है, बन जाता हूँ। बताओ कैसा लग रहा हूँ? विजार्ड ये देखो। अरे कोबरा, तुम तो मेरे सच्चे दोस्त हो, चलो घूमने चलते हैं।